आपने कभी 160 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलने वाला झरना देखा है? और अगर नहीं देखा तो एक बार बारिश के मौसम में वंदे भारत में सफर जरूर कीजिएगा। क्या पता आपके नसीब में भी ऐसा अद्भुत झरना लिखा हो, क्योंकि यह नजारा वंदे भारत का ही है। जब 2019 में वंदे भारत को लॉन्च किया गया था तो बताया गया था कि यह बुलेट ट्रेन की तरह होगी, यानी सबसे तेज, सबसे मॉडर्न और सबसे सेफ। लेकिन हमें यह नहीं बताया गया था कि यह प्रकृति के इतने करीब भी होगी। अब रेलवे वाले कहते हैं कि यह पानी बारिश का नहीं बल्कि एसी का है। अरे भाई, पानी बारिश का हो या फिर एसी का हो, पैसेंजर्स तो भीग रहे हैं ना। तो मोरल ऑफ द स्टोरी इज, जब भी आप लोग वंदे भारत में सफर करें, अपना छाता और अपना रेनकोट लेकर जरूर जाएं। जय हिंद।